नमस्कार। आप लोग घृत कुमारी के फूलों को देखे हैं? बहुत से लोगों का जवाब होगा हाँ और कुछ लोगों का जवाब होगा नहीं। तो आइए आज इस घृत कुमारी, जिसे इंग्लिश में एलोवेरा कहते हैं, के फूलों को दिखाते हैं। ये देखिए इसके सुंदर फूल जो इस पौधे में लगे हुए हैं, और ये पुराने पौधे हैं इसलिए इसमें यह देखने को मिले हैं। नए पौधे में आप इसे नहीं देख पाएंगे।